अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। हम सब भी बिल्कुल ठीक है, अल्लाह का शुक्र है। तो ये व्लॉग मैंने स्टार्ट किया था फ्राइडे को, बट फ्राइडे को एडिटिंग ना होने की वजह से मैं व्लॉग नहीं लगा सकी थी, क्योंकि जावियर की तबीयत भी कुछ ठीक नहीं, फ्लू और कफ की वजह से थोड़ा बेचैन सा हो रहा था। फ्लू अगर किसी बड़े इंसान को भी हो जाए तो उसको भी बहुत उलझन होती है, वो तो फिर बच्चा है, बस इसी वजह मुझे भी मुश्किल हो रही थी। तो ख़ैर अभी कुछ दिन पहले ही ज़ावियर को फ्लू और कफ़ सही हुआ था। उसको एंटीबायोटिक इतने ज़्यादा दिए थे कि उसके बाद कुछ ही दिन निकले हैं तो फिर वही मसला हो गया। असल में इसको मैंने शावर दिलाया था, शावर कुछ ही देर बाद फिर ये मामू के साथ नमाज़ पढ़ने चला गया। तो फ़र्श ठंडा होता है, चप्पल उतार के जब आगे जाते हैं तो वो मुझे लगता है इसको ठंड की शिकायत हो गई। तो ख़ैर मैंने सोचा कि इसको हमने अब एंटीबायोटिक्स नहीं देने हैं। थोड़े बहुत अगर बच्चे को मसला हो तो कोशिश किया करें कि आप भी मेडिसिन से अवॉइड करें। तो इसको हम कावा या कोई ग्रीन टी ऐसी बना के देते हैं कि अल्लाह करे उसी से फ़र्क पड़ जाए। तो फिर मैंने ज़ावियर के लिए एक कावा बनाया था, बहुत ही अच्छा था और बच्चों को पसंद भी आएगा। आपने भी ज़रूर, अगर किसी बच्चे को मसला है, क्योंकि अब सर्दियाँ आ गई हैं, फ्लू कफ और ये सब तो चलता ही रहेगा, बड़ों के साथ भी बच्चों के साथ भी। तो मैंने फिर वो ग्रीन टी बनाई थी, तो वो ज़ावियर को बहुत पसंद आई और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, उसको बहुत फ़र्क पड़ा। पूरी रात वो सुकून से सोया था, वरना वो नाक में खुर खुर सा करता रहा, अजीब सी उलझन सी उसको आवाज़ें आती रहती थी उसके नाक से, उसके गले से। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो बड़े सुकून से सोया माशाल्लाह। तो अब कौन सा कावा ये मैं आपसे शेयर करूँगी आगे जाके। जी, जी, चलते हैं कावा की तरफ। तो कावा बनाने के लिए हमें 4 अदद चीज़ें चाहिए। हाफ़ टी स्पून मेथरे, हाफ़ टी स्पून कलवंजी, 1 ड्राई जिंजर स्टिक जिसको हम सौंठ भी बोलते हैं, और 2 स्लाइसेस चाहिए अदरक के, ठीक है? तो इन चारों चीज़ों को हम 1 कप पानी में डालेंगे। ये मैंने छोटा 1 कप लिया है, उसमें हम ऐड कर देंगे। जब पानी में बबल्स बनना स्टार्ट हो जाएंगी तब हमने ये चीज़ें ऐड करनी है। चारों चीज़ें ऐड करके सिर्फ 3 से 4 मिनट हमने पकाना है इसको। ज़्यादा पकाएंगे तो कड़वा हो जाएगा टेस्ट और फिर बच्चे पियेंगे नहीं। तो वैसे ये जो है ये बच्चे बड़ों दोनों के लिए है। तो बस थोड़ी देर 3 से 4 मिनट पकाने के बाद हम इसको स्टेन कर लेंगे। फिर उसके अंदर हम हाफ़ टी स्पून डालेंगे शहद। तो उसको मिक्स करके नीम गर्म सा हो तो फिर आप बच्चे को पिला दें। इस तरह से ये दिखेगा। इस मैंने 1 कप पानी लिया था तो थोड़ा पकने के बाद ये इतना रह गया। आपने भी इतना ही पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाना, ठीक है? उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे शहद। क्या डाले? हनी। खाओ हनी। हाँ? मिक्स कर दिया बेटा, मैंने मिक्स कर दिया, चुप कर जाया कर। थोड़ा सा मैंने आपको दिया है, पकड़ो, राइट हैंड से पकड़ो। शाबाश, पियो मेरा बेटा, सारा पियो। आपका नहीं बन रहा? मेरा है। मैं पिलाऊं? थोड़ा सा तो रह गया है मेरा बेटा, साड़ी पे कपड़ा गिर गया। चलो कोई बात नहीं, मैं पिलाऊं। ऐसे किया, गिर गया? हाँ। चलो कोई बात नहीं, मैं आपको अच्छा लगा था? इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा मेरा बेटा। जी, तो नेक्स्ट डे स्टार्ट हो गया है। यहाँ पे मैं वॉशरूम साफ़ कर रही थी। वॉशरूम साफ़ करते हुए मुझे एक बात ज़हन में आ रही थी कि कुछ दिन पहले की बात है, हम सब लोग बैठे हुए थे तो मामू और रिज़वान ये बात कर रहे थे कि रायवन में जब सब लोग सो जाते हैं तो मुफ्ती साहब, आलिम फ़ाज़िल, मौलाना साहब, हज़रत जी जो हैं वो रात को जब सब सो जाते हैं तो रात को वहाँ के पब्लिक वॉशरूम्स साफ़ करते हैं। तो वो कहते हैं कि वॉशरूम से साफ़ करने से इंसान के अंदर की मैं ख़त्म हो जाती है। तो यानी होती है ना ये बात कि गरूर होता है, तकब्बुर होता है कि मैं हूँ या कुछ किसी भी बात को लेके। तो अगर आपने करना तो है ही काम, अगर आप इस नीयत से, इस इरादे से कर लें कि आप अल्लाह की रज़ा के लिए कर रहे हैं तो आपका काम भी हो जाएगा और अल्लाह ताला भी खुश हो जाएंगे। तो इसीलिए इन छोटी छोटी बातों का ख्याल करना बहुत ज़रूरी होता है। नीयत ये रखें, आपको सवाब भी मिलेगा, आखिरत भी बन जाएगी और हमारी दुनिया के काम भी हो जाएंगे। तो बस ये मैंने सोचा कि मुझे आपसे भी ये बात शेयर करनी चाहिए, क्योंकि मेरे लिए तो ये नई बात थी। तो मुझे लगा कि शायद आप में से कई लोग होंगे जिनको इस बात का नहीं पता होगा।
क्योंकि अच्छी बात फैलाना और बताना भी सदका जारिया है। अगर आपको लगता है कि वॉशरूम साफ़ करते हुए आपके कपड़ों पे छींटे पड़ गए हैं, आपने नमाज़ पढ़नी है, आपको वहम आते हैं, तो आप कपड़े चेंज करके वॉशरूम साफ़ कर लें, या आप शॉवर लेने से पहले कर लें। मैं ज़्यादातर शॉवर लेने से पहले ये काम करती हूँ, या अगर मुझे वहम हो कि मेरे कपड़ों पे छींटे पड़े हैं तो मैं कपड़े चेंज कर लेती हूँ। क्लीनिंग करते हुए मैंने आपको नहीं दिखाया था, मैंने सोचा आप ये ना बोलें कि पता नहीं क्या-क्या गंद-बला हमें दिखाती रहती है, तो अगर आपको बुरा लगा हो तो सॉरी। अभी हम कर लेते हैं बेडशीट चेंज। वो देखें जी, आपने मेरी पिछली वीडियोस में देखा होगा कि मेरे टेडी बियर्स पड़े होते थे यहाँ पे, लेकिन मामू ने उठवा दिए। मामू ने बोला है कि आपकी नमाज़ का कोई फ़ायदा नहीं है, घर में कुत्ते बिल्लियाँ हों तो कोई फ़ायदा नहीं है। हम परेशान हो गए कि घर में कुत्ते बिल्लियाँ कौन से हैं, बाद में हमें पता चला कि ये टेडी बियर्स को कुत्ते बिल्लियाँ बोल रहे हैं मामू। टूट जाएगी जावियार। अब्दुल्ला को बोलो उर्दू में बात किया करो। अब्दुल्ला, आपको उर्दू आती है? बोलो फिर। कैसे बोलते हैं? क्या करते हो? बोलो उर्दू। नहीं, उर्दू में। अब्दुल्ला से बोलो उर्दू में बात करे। इसको बोलो उर्दू में बात करें। व्हाट? अब्दुल्ला, जावू को जावेर, आप अब्दुल्ला से पूछो आप खाना खा लिया आपने? जवाब दो। हैं? की खाती सी? चाय खाती सी। अच्छा, उर्दू अब्दुल्ला, उर्दू में बोला। अब्दुल्ला बेचारे को उर्दू नहीं है। तो मैंने टीवी तो मैंने टी पी थी। अब्दुल्ला, इसने पूछा तू क्या मैं चाय पीती थी, तो तुम बोलो मैंने टी पी थी। बोलो उर्दू बोलो। हाँ, मैंने चाय पी थी। अब्दुल्ला, तुम मेरे से उर्दू सीखा करो। चाय पी थी। What is your understand? I have the no problem. You is the money is the gold. Smart. मामू, ऐसी इंग्लिश तो कोई बड़े से बड़ा प्रोफेसर भी नहीं बोल सकता जैसी आप प्रोफेसर वाले कपड़े पहन के जैसी इंग्लिश आप बोल रहे हैं। वाह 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 वाह। लें जी, खाना शाना खा लेने और रात हो गई है, डिनर टाइम है। तो ये मज़ेदार सी फ़िश नज़र आ रही है शोरबे वाली, ये अम्मी ने बनाई है, बहुत मज़े की बनाई थी। वैसे मुझे फ्राई फ़िश पसंद होती है, शोरबे वाली कम ही खाती हूँ, बट मैंने आज 1.5 रोटी खाई है बड़े अरसे बाद। ईशा की नमाज़ का टाइम हो गया है, वो भी पढ़ लेते हैं क्योंकि अब सर्दियाँ हैं, तो कोशिश होगी कि एक वज़ू के साथ हम 2-3 नमाज़ें तो पढ़ ही लिया करें। तो बस ये 9:30 बजे का टाइम है। इस वक्त हम लोग ड्रामा देखते हैं। ड्रामे हम 2 ही देखते हैं, एक सयानी ड्रामा और एक अगर ड्रामा अभी स्टार्ट किया है, नया ड्रामा आया है, 5वीं किस्त है, अच्छा ड्रामा है, आप भी देखा करें। हाँ, अब जावियर और अम्मी के लिए मैंने एग बॉयल किया है। एक जावियर खाएगा, एक अम्मी खाएगी। मैं अंडा नहीं खाती हूँ, मुझे एलर्जी अंडे से, बॉयल एग से तो बहुत ही एलर्जी है। मैं फ्राई या ऑमलेट फिर भी खा लेती हूँ, बॉयल एग मैं नहीं खा सकती। लेकिन आप ज़रूर खाया करें, बहुत अच्छा होता है सेहत के लिए। दूध जलेबी मामू के लिए बनाऊँगी, साथ मैं भी पीऊँगी और आधा कप अम्मी को भी दूँगी। चीनी मैं इसमें कम डालती हूँ, एक आधा इलायची डालती हूँ, उसको अच्छी तरह से पका के ये खीर की तरह बहुत मज़े का बन जाता है। आपकी मर्ज़ी है, आप ज़्यादा दूध लेना चाहे तो ज़्यादा ले लें। तो खाया करें ज़रूर, नींद भी अच्छी आती है और हड्डियों के लिए भी अच्छा होता है। उम्मीद है जी आपको आज का व्लॉग पसंद आया होगा। मेरी किसी बात से आप हर्ट हुए हों तो आई एम रियली सॉरी। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। जहाँ भी रहें खुश रहें, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह।